आ सभी भक्तजनों को सप्रेम नमः। भक्तों, आज मैं आपको खर्राटे से मुक्ति का योगोपचार बतलाने जा रहा हूँ। वैसे कोई बहुत बड़ी बीमारी नहीं है यह, फिर भी जितना खर्राटे वाले परेशान होते हैं उससे ज़्यादा उसके बगल वाले परेशान होते हैं। यानी उनके जो लाइफ पार्टनर हैं, अगर पत्नी को परेशानी है तो पति परेशान होता है, पति को परेशानी है, खर्राटा आता है तो पत्नी परेशान होती है, और घर के लोग परेशान होते हैं, और अन्य कहीं अगर रिश्तेदारी नातेदारी में गए तो वहाँ लोग परेशान होते हैं। अमूमन ये लोग सोचते हैं कि खर्राटे के आने का मतलब है कि बहुत अच्छी नींद आ रही है, लेकिन ऐसा नहीं है। बहुत अच्छी नींद से इसका मतलब नहीं है। इसका मतलब यह है कि नींद उतनी अच्छी नहीं है, और नाक में जो सेप्टम होता है वहाँ पर कोई परेशानी है, और जो नेसल पैसेज है उसमें परेशानी है, गले में कुछ परेशानी है, जिसकी वजह से ये खर्राटे आते हैं। तो खर्राटे आने के जो कारण हैं उनके विषय में कुछ कह रहा हूँ। पहली बात तो यह है कि मोटापा हो जाना, तो आप अपने मोटापे को कम कीजिए। दूसरी बात है अत्यधिक शराब का सेवन करना, विशेषकर रात्रि के समय, और धूम्रपान का सेवन करना। इससे जो है जो पैसेज है उसमें दिक्कत आती है, उसके बंद होने के और खुलने का जो लगता है, जो रिदम बनता है, वह सामान्य रूप से जो हम लोग की श्वास प्रश्वास होती है इसके जैसे वह मिमिक करने की कोशिश करता है, उसी में जो है इसका रिदम बिगड़ जाता है। और जब मोटा हो जाएंगे तो गले मोटा हो जाने से जो है वो पैसेज पतला हो जाता है, कंस्ट्रिक्ट हो जाता है। तो यह भी एक कारण होता है। इसके बाद अगर हम देखते हैं तो पाते हैं कि धूम्रपान से साइनस की परेशानी, फेफड़े की परेशानी और सेप्टम और पैसेज में परेशानी होती है, तो धूम्रपान से भी आपको बचना चाहिए। फिर साइनस की जिनको परेशानी होती है, जैसे सर्दी जुकाम वगैरह ज़्यादा रहते हैं, बलगम वगैरह ज़्यादा है, खांसी वगैरह ज़्यादा है, तो इससे भी खर्राटे आने शुरू हो जाते हैं। तो इन आदतों से बचना चाहिए। फिर ऐसे लोग जो पीठ के बल पर सोते हैं तो उन्हें ये परेशानी होती है, तो सदैव जो है करवट होकर के सोया करें ऐसे लोग, तो परेशानी कुछ घट जाएगी। फिर जो बिना तकिया लिए सोते हैं उनमें ये परेशानी ज़्यादा होती है, तो तकिया अगर कुछ बड़ा रखेंगे तो एक रिदम आएगा, थोड़ा ऊंचा तकिया रहे तो एक रिदम बनेगा। फिर यदि आपको यह परेशानी है तो आप भाप ले सकते हैं। तो भाप लेने के लिए आप क्या करेंगे कि एक बर्तन ले लें, उसमें पानी डाल दें और यूकेलिप्टस की पत्ती उसमें डालें, और वह जो है आपको वो क्लियर कर देगा। और तुलसी के पत्ता भी डाल सकते हैं, तो इससे बहुत फ़ायदा होगा। जब आप सो रहे हैं उस वक्त क्या करें कि कुनकुना हल्का सा सरसों का तेल और उसमें नीलगिरी का तेल और तुलसी का तेल, और तुलसी का तेल यदि नहीं मिल पाए, बेसिल ऑयल जिसको कहते हैं, अगर नहीं मिलता है तो तुलसी के पत्ते का स्वारस थोड़ा सा कुनकुना गर्म करके हल्का सा, शरीर के तापमान इतना ही सब होना चाहिए, और 2-2 बूंद नाक में डालें, इससे ही आराम मिलेगा आपको। सोने के पहले आप शहद गर्म पानी में लेकर के थोड़ा सा उसको पी लें, तो उसे भी आराम मिलेगा। पानी की कम मात्रा होने से जो लोग कम पानी पीते हैं वे भी खर्राटे देते हैं, तो पानी की मात्रा आपको सही कर लेनी चाहिए, पानी ठीक ठाक पीना चाहिए। ज़्यादा भारी खाना खाने से भी दिक्कत होती है, क्योंकि सांस आदमी नहीं ले पाता ठीक से, तो भी खर्राटा लेने लगता है।
अब आपको बताता हूँ कि नाक का जो सेप्टम और नेसल जो पैसेज है उसके कारण जो दिक्कत है उसको कैसे दूर कर सकते हैं। तो जैसे भाप वाला बताया एक, दूसरा ये कि आप सूत नेति और जल नेति इन दोनों तरीक़ों से आप जो है इसको नाक को क्लियर कर सकते हैं, पैसेज को, और ऐसा क्लियर होते ही आपका खर्राटा बंद हो जाएगा। और यह बहुत कठिन विधि भी नहीं है। आप एक टोंटीदार बर्तन ले लें और टोंटीदार बर्तन में हल्का कुनकुना पानी डाल दें, शरीर के तापमान ऐसा कुनकुना पानी हो, और उसमें चुटकी भर नमक डाल दें और उसको फिर उसको मिला दें, और फिर उसमें एक पाइप ले लें। मैं आपको एक पाइप दिखलाता हूँ। एक पाइप ले लें, पतला सा, मेडिकल स्टोर पर वो पाइप मिलता है, और उस पाइप को ले करके आप जो है नाक में उसको डालेंगे और धीरे धीरे डालेंगे तो मुंह में आ जाएगा। फिर उसको खींच लेंगे और थोड़ा सा चलाएंगे, फिर उसमें कफ है खखार के थूक देंगे, नेसल पैसेज जो है वह क्लियर हो जाएगा। मैं आपको पाइप अभी दिखाता हूँ 1 मिनट में। यह देखिए, यह नेसल पैसेज को दूर करने वाला पाइप है, मेडिकल स्टोर पर मिलता है, कैथेटर इसका नाम है। आप कैथेटर बोलेंगे ये दे देगा। अब इसी को आपको धीरे धीरे डालना है नाक में और आ जाएगा। मैं अभी आपको डाल के दिखा देता हूँ, तो फिर उसे कर लेंगे। आप देखिए कैसे डाला जाता है। इस तरह से आप कफ को निकाल लेंगे। फिर इसको दूसरे नाक में डालते हैं। आराम आराम से डालना है। मुंह में आएगा तो थोड़ी सी खांसी आएगी, घबराना नहीं आपको, आराम आराम से डालिए। थोड़े से आंख में आंसू भी आएंगे और उसको धीरे से फिर खींच लेंगे। इस तरह से आपने देखा, ये मैंने सूत नीति किया, ये नेसल पैसेज को क्लियर कर देता है और इसकी वजह से आपका नाक बिल्कुल क्लियर होगा। अब इसके बाद मैं आपको जल नीति दिखाता हूँ। जैसे मैंने बताया कि जल में मैंने पानी डाल दिया था, अब उसको सिर्फ इधर नाक से डालेंगे, इधर से पानी गिरेगा। मुंह को खुला रखेंगे, स्वतः ही पानी गिरेगा, आपको खोलने की जरूरत नहीं। फिर इधर से डालेंगे, इधर से पानी गिरेगा।
आपने देखा कि इधर से डाला इधर से गिरा। बहुत आसान है, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। अब इसके बाद आपको मैं कुछ प्राणायाम बतलाता हूँ। ये जो प्राणायाम हैं ये आपको बहुत ही लाभकारी होंगे। इसके लिए नाड़ी शोधन प्राणायाम, अनुलोम विलोम, कपालभाति, भस्त्रिका, भ्रामरी, द्रुत आकाशी, प्रणव प्राणायाम बहुत ही लाभकारी हैं। इनके वीडियो हमारे पड़े हुए हैं, इसलिए इसको बहुत बड़ा करने का मेरा विचार नहीं है। आप इन वीडियो को आप देख सकते हैं, फिर भी मैं थोड़ा थोड़ा इंट्रोडक्शन के रूप में आपको दे देता हूँ, लेकिन विस्तार के लिए तो आपको उसमें जाके देखना पड़ेगा। नाड़ी शोधन में बाएं नाक से सांस लेके बाएं से ही छोड़ेंगे, लंबी सांस लेंगे और लंबी सांस छोड़ेंगे, और बिना रोके हुए, यानी कुंभक नहीं करेंगे। उसी तरह से दाईं नाक से सांस लेंगे और दाईं नाक से ही सांस छोड़ देंगे, लंबी सांस लेंगे और लंबी सांस छोड़ेंगे, कुंभक नहीं करना है। फिर बाईं नाक से सांस लेंगे और दाईं नाक से छोड़ेंगे। और ऐसा ऐसा जो मैंने बताया ये कम से कम 5-5 बार करना है। आप 10-10 बार भी कर सकते हैं, जैसे मैं एक एक बार करके दिखा रहा हूँ आपको। बाएं से दिया, बाएं से छोड़ दिया। अब इसी क्रिया को 5 बार करने के बाद मैं दाएं से करूँगा, 5 बार इसको भी करूँगा। अब इसके बाद बाएं से लेके दाएं में छोड़ूंगा, ऐसा 5 बार हो जाएगा। तब फिर दाएं नाक से लेके बाएं में छोड़ूंगा, फिर 5 बार। अब इसके बाद बाएं से लेके दाएं में छोड़ूंगा और तत्काल ही दाएं से लेके बाएं में छोड़ूंगा, और इसकी गिनती 1 होगी, और वैसा वैसा 5 बार करना है। एक गिनती ऐसा ऐसा 5 बार करेंगे। ये नाड़ी शोधन प्राणायाम है। अब इसको आपको मैं अनुलोम विलोम बतलाता हूँ। जैसा ये था बिल्कुल वैसा ही होगा, बस सांस जोर से नहीं बल्कि आराम आराम से लेना है। उसकी आवाज़ आपको सुनाई नहीं पड़नी चाहिए। एक बार मैंने बाएं से कर दिया, अब इसी क्रिया को दाएं से कर रहा हूँ। ऐसा कर दिया। अब इसी को बाएं से लेके दाएं में छोड़ रहा हूँ। आवाज़ आपको नहीं आ रही होगी। फिर इसी क्रिया को दाएं से लेके बाएं में छोड़ना है। ऐसा ऐसा 5-5 बार करेंगे सब। फिर बाएं से लेके दाएं में छोड़ेंगे, तत्काल ही दाएं से लेके बाएं में छोड़ेंगे। ये अनुलोम विलोम हो गया। अब आपको भ्रामरी करनी है। सांस भरेंगे और गुनगुनाते हुए छोड़ेंगे। ऐसा ऐसा कम से कम 5 बार करेंगे। अब इसके बाद द्रुत आकाशी करनी है। सांस यहाँ से भरते हुए जाएंगे, पीछे गर्दन ले जाएंगे, फिर वहाँ से सांस छोड़ते हुए आगे आएंगे और यहाँ दबाएंगे। इधर से जाएंगे तो पीछे दबाएंगे, उधर से आएंगे तो आगे दबाएंगे। ऐसा एक बार हुआ, आपको कम से कम 5 बार करना है।
आगे आपकी क्षमता के अनुसार है। अब इसके बाद ओंकार प्राणायाम करेंगे। करने की भी ज़रूरत नहीं है, मैंने इस वीडियो के शुरुआत में जो मैंने ओम का जप किया था वैसा ही आपको करना है। और ऊ की मात्रा बराबर आपको रखनी है, तो उस तरह से उसको ओंकार प्राणायाम कहते हैं। अब इसके बाद आपको आकाश भाती प्राणायाम करना है। सिर को पीछे झुला देंगे और झटके से सांस को छोड़ेंगे। ऐसा करेंगे, कम से कम 50 बार ऐसा करेंगे। अब इसके बाद आपको उज्जाई भ्रामरी संयुक्त प्राणायाम करना है। इसमें गले की ताकत से सांस को खींचेंगे, इसमें आवाज़ निकलेगी और फिर जैसे भ्रामरी में गुनगुनाते हैं इस तरह से गुनगुनाएंगे। ऐसा 5 बार करेंगे। अब इसके बाद आपको गले से आवाज़ निकालते हुए जैसे अभी किया था ठीक ऐसे ही करना है। बस करना यह है कि इधर से सांस लेते हुए जाएंगे, आवाज़ निकालते हुए पीछे से हटा देंगे, फिर उधर से सांस छोड़ते हुए आएंगे, इधर आगे से हटा देंगे। ऐसा करना है आपको। इसके बाद आपको इसको आप 5 बार करेंगे। फिर आपको खेचरी करना है। खेचरी के लिए क्या करेंगे कि जीभ को पलट देंगे पीछे, तो जितना पीछे हो सकता है ले जाएंगे। अब पीछे ले जाने के बाद गले को जितना हो सकता है सक कर लेंगे, खींच लेंगे ऊपर की ओर। ऐसे करेंगे, खेचरी के साथ ये सकिंग क्रिया होगी। ऐसा 5 बार करेंगे। फिर क्या करेंगे कि तालु मुद्रा करेंगे, जीभ को तालु में चिपका देंगे ऊपर की ओर, और उसके बाद इसको पूरा खींच लेंगे ऊपर की ओर, पूरा गर्दन के हिस्से को। इस तरह से करेंगे 5 बार। फिर इसको जीभ को इधर गाल में खूब जोर से दबाएंगे, अधिक से अधिक 5 बार। फिर दाहिनी ओर 5 बार। फिर जीभ को गोल गोल घुमाएंगे 5 बार ऐसे। फिर 5 बार उल्टा। इसको जिह्वा चक्रासन कहते हैं। अब इसके बाद आपको उच्चारण करना है आ का, आ ऐसे। फिर ई का, ई ऐसे 5 बार करना है। फिर ऊ का, ऊ ऐसे। फिर ओ का, ओ ऐसे। अब इसके बाद आपको भस्त्रिका प्राणायाम और कपालभाति प्राणायाम बतला रहा हूँ। कपालभाति प्राणायाम बहुत आसान है, झटके सांस को छोड़ेंगे। ऐसा करेंगे 108 बार। फिर भस्त्रिका प्राणायाम 10 बार जोर से ऐसे खींचेंगे और करके रोक देंगे सांस को।
फिर इसी नाक से सांस को छोड़ देंगे। जब तक होल्ड कर सकते हैं होल्ड करेंगे। इसी क्रिया को दाहिनी नाक से भी करेंगे। ऐसा करेंगे। अब इसके बाद आपको ग्रीव चक्रासन करना है, यानी गले को घुमाना है गोल गोल। ऐसा 10 बार घुमाएंगे। फिर उल्टी दिशा में ऐसा 10 बार घुमाएंगे। अब इसके बाद आपको मैं एक्यूप्रेशर बता रहा हूँ। यह जो है नाक का ये हिस्सा नीचे यहाँ दबाएंगे। अब यहाँ नाक और यहाँ कान दोनों दबाएंगे एक साथ। यह बहुत लाभकारी है। फिर आपको बतला रहा हूँ कंठ शूलासन, बहुत ही अच्छा आसन है। ये दोनों उंगलियों को, ये जो गड्ढा है यहाँ पर दबा देंगे और इस गले में भीतर दबाएंगे। इससे क्या होगा कि आपको धसकाएगा, खांसी आएगी, आपको कफ निकलेगा कुछ तो थूक देंगे। और इसको भीतर इस जो नली है उस नली में दबाना है इसको। ऐसे आपको खांसी आ जाएगी, फिर कुछ कफ निकलेगा, आप उसको थूक देंगे। अब आपको सर्वांगासन करना है। देखिए, इसमें पैर को ऊपर ले जाते हैं लेट करके, हाथ को नीचे रखेंगे। ऐसा आपको 3 मिनट तक करना है। फिर हलासन करेंगे, लेट करके दोनों पैरों को पीछे ले जाते हैं। इसे भी 3 मिनट करना है। इसके बाद आपको थोड़ा सा एक कठिन आसन है लेकिन बहुत ही प्रभावी है। हो स्पृष्ट नासिकाग्र स्पर्श आसन। इसमें लेट करके नाक को जमीन से सटाना होता है। यह साइनस की समस्या को खत्म कर देता है, इसलिए यह बहुत ही अच्छा आसन है। अब इसके बाद चक्रासन है। इस पर भी लेट करके दोनों हाथों के बल पर और पैर के बल पर शरीर को थाम लेंगे, कंधे को और कमर को ऊपर उठा देंगे। तीन मिनट तक आपको रहना है। इतने से आपके गले की जो समस्या है
वह दूर हो जाएगी। आप विटामिन सी का प्रयोग कीजिए, जैसे आंवला वगैरह है, तो विटामिन सी की गोली भी ले सकते हैं, वह बहुत ही अच्छा होता है। और साथ में आप कुछ फल वगैरह जैसे कि संतरे का जूस है, अनानास का जूस है, ये सब भी ले सकते हैं। ये भी काफ़ी लाभकारी होते हैं, तो आपको इसको लेना चाहिए। अब मैं आपको श्वान आसन बतलाने जा रहा हूँ। यह भी बहुत बढ़िया आसन है। इसमें क्या करें, आपको जीभ को बाहर निकालना पड़ता है। तो जीभ को बाहर निकालना ऐसे, और जो वज्रासन की पोजीशन है उस पोजीशन पर आ जाएंगे। इस तरह से ऐसे निकाल के इस तरह से करेंगे आप। इसी तरह से सिंहासन है, वह भी बहुत लाभकारी है इसके लिए। सिंहासन के लिए जीभ को बाहर निकाल लेंगे और मुंह को फाड़ेंगे जोर से और आवाज़ देंगे, और इसी पोजीशन पर बैठ जाएंगे। ऐसा ऐसा 5 बार करेंगे। जीभ को नाक के करीब ले जाने की कोशिश करेंगे, जितना ले जा सकते हैं। इससे बहुत अच्छा योग होगा। तो इतने को कर लेने के बाद मैं समझता हूँ कि खर्राटा आपका दूर हो जाएगा। और नाक में कुनकुना पानी में थोड़ा सा सेंधा नमक मिला करके डाला कीजिए, इससे कफ फट करके बाहर निकल जाएगा, और जो पैसेज है, जो जाम हो गया है, वह क्लियर हो जाएगा। घर की साफ़ सफाई रखिए, क्योंकि गंदगी से भी यह दिक्कत आती है। और साथ में आप कुछ स्पोर्ट्स की एक्टिविटी भी कीजिए, तो यह भी आपके लिए लाभकारी होगा। वैसे जितना मैंने बताया बहुत है, इतना पर्याप्त है। आप करें और आप निश्चित देखेंगे कि 6-7 दिन के भीतर ही आप एकदम चंगे हो जाएंगे और खर्राटा बिल्कुल भी नहीं आएगा। आप एक गहरी और अच्छी नींद लेंगे, और आपके पार्टनर भी गहरी और अच्छी नींद लेंगे, और आपको इसके लिए धन्यवाद भी देंगे। ओह